हाय दोस्तों, XYZ मुर्गी पालन में आपका स्वागत है। दोस्तों देखिए, मेरा जो फार्म बहुत ज़्यादा गीला हो गया था, उसको हम नीचे से ऊपर कर रहे हैं क्योंकि नीचे सूखी भूसी होती है। और यहाँ पर हम इसको प्लाट दे रहे हैं ताकि जो गीला है वो नीचे चला जाए और जो सूखा है वो ऊपर चला जाए। और थोड़ी देर में दोस्तों यहाँ का जो देखेंगे कि ज़्यादा गीला है जहाँ पे, वहाँ पर उसको हटा देंगे। हटा देने के बाद दोस्तों हम वहाँ पर भूसी डाल देंगे। ये दोस्तों मेरा मुर्गी फार्म है, इसमें पूरा बर्ड फैले हुए हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।